आपकी गाड़ी कटाई में आवाज करती है तो इस सूरत में आपने गाड़ी की कौन चीजें चेक करनी है। ये वो चीज है, इसे कहते हैं आउटर, और इसके एक्सल ज्वाइंट भी कहा जाता है। तो आपकी गाड़ी अगर कटाई में आवाज कर रही है तो ये एक्सल, जिसे ज्वाइंट सीवी ज्वाइंट भी कहा जाता है, इसको आप चेंज कर लें। अगर राइट साइड पे आवाज आ रही है या लेफ्ट साइड पे आ रही है, इसको इन दोनों को खुलवा लें। दोनों साइडों पे ये लगे होते हैं, टोटल ये 4 होते हैं। 2 घेर के अंदर लगे होते हैं ये साइडें, और 2 हब के अंदर लगी होती हैं ये चीजें। अगर आपकी गाड़ी कटाई में आवाज कर रही है तो ये आउटर चेंज कर लें। दोनों में से जो खराब है वो चेंज कर लें। आपकी गाड़ी कटाई में जो आवाज कर रही है वो आवाज नहीं करेगी और आपकी गाड़ी का बैट साउंड खत्म हो जाएगा अगर कटाई में आवाज कर रही है और ये चेंज कर लिया। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार एसी। अगर आपकी गाड़ी के अंदर कटाई में आवाजें आ रही हैं तो एक्सल रॉड, एक्सल सीवी ज्वाइंट आपने लाजमी चेक करे हैं। अगर आप ये चेक कर लेंगे तो इस तरह आपकी गाड़ी की जो है कटाई में आवाज खत्म हो जाएगी। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार एसी। अल्लाह हाफिज।